अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अभी मैं इस वक्त मौजूद हूँ नवाब डेयरी फार्म में। यहाँ पे 3 गाय अभी आया है 2024 का कलेक्शन। तो तीनों का अनलोडिंग होते हुए मैं दिखाऊंगा, तो वीडियो में मेरे साथ बने रहें, वीडियो का एंड तक ज़रूर देखें। ये देखिए गेट खुल चुका है, डाला खुल चुका है। ये तीनों गाय, तीनों का अनलोडिंग मैं दिखाऊंगा ब्लॉगिंग के थ्रू। आप लोग मेरे साथ बने रहें ब्लॉग में, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। चलिए एक एक करके तीनों को उतारा जा रहा है। बीच वाला पहले खोला जा रहा है, डिसाइड हुआ है। नवाब डेयरी फार्म 2024 का कलेक्शन। बिस्मिल्लाह, उतारा जा रहा है। লাইট পার্মানেন্টলি মেরে রাখো না এখানে। হ্যাঁ এটা একটা পার্মানেন্ট রাখো, এই ধরে থাকবে না, কারেন্ট লাগবে। ঠিক আছে, এ হাতে চল যা। আরে এখানে ওই তো রডটা দিয়ে দাও না, নান্টু ওখানে দিয়ে দাও। মুরগি বলে লাগিয়েছি নাকি মা? আটকাবে, দাঁড়াও দাঁড়াও, এক খোলে না কান, ও খোলবে তো টানলে খুলে যাবে। না দই নাই, ওই নিয়ে না, ওই নিয়ে না, ওইটা দাও, ওখানে দাও। দাঁড়াও দাঁড়াও, সাইন চলে যান উপরে, চলে যাবে। छोड़ भी तो। चलिए अब एक एक करके उतारा जा रहा है। खोला, खुल गया शायद, रस्सी डबल किया जा रहा है। बीच वाला पहले खोला जा रहा है। चलिए देखिए पंजाब। चले गए अंदर। अब ये दो को देखते हैं। भाई का जैसा कहना है, भाई लोगों को ये वाला बहुत ही बदमाशी की है। लोडिंग के टाइम इसका पैर में रस्सी भी दिया हुआ है, देख सकते हैं आप। ये देखिए पैर में भी रस्सी दिया हुआ है, गर्दन में भी एक्स्ट्रा रस्सी है। ये राइट हैंड साइड वाला जो बाछी है वो उतर रही है, इसको उसे उतारा जा रहा है। सिंह दिए जो सिंह दिए जो जल्दा खड़ा दो। रस्सी खोला जा रहा है। उधर से फेंके, इधर से फेंको भाई। फेलो जल्दी, फेलो ना। यहाँ पे भी रस्सी लेकर के रेडी है। वो रस्सी ना फेलो ना इखाने। अरे ओला फेलो जी बोलो जाने। उम्मीद करते हैं आराम से उतर जाए, लेकिन भाई लोगों का कहना है दोनों गाय बहुत बदमाशी की है लोडिंग का टाइम। ए भाई चलिए फुल जो है उतारा जा रहा है इस बाछी को। चलिए चलिए भाई देख के क्या कर रहा है यार, क्या हरकत करता है यार। चलिए आराम से, माशाल्लाह क्या बाछी है, बेहतरीन बेहतरीन बाछी है भाई, दिल खुश हो गया देखकर। चलो चलो जाओ अंदर जाओ, आराम से बेहतरीन नवाब डेयरी का बेहतरीन बाछी 2024 का कलेक्शन। ये देखिए छटपट छटपट माशाल्लाह। ये देखिए अभी इसे उतारा जा रहा है, रस्सी और एक्स्ट्रा ऐड किया जा रहा है सींग में। बहुत ही गुस्से में है ये, लोडिंग का टाइम भी बहुत परेशान किए ये। सींग में भी रस्सी दिया गया है, ये देखिए पैर में भी एक्स्ट्रा रस्सी दिया गया है, गला में भी एक्स्ट्रा है। देखते हैं, देखिए बहुत गुस्से में है ये देखिए बहुत गुस्से में है। लोडिंग का वक्त भी बहुत उद्यम की है। भाई हल्का का तो मैं छाड़ दे हैं। चल भाई
ये देखिए ये देखिए ওখানে ঘোরা একটু মেরে ঘোরা ये देखिए कैसे उछल रही है। ये देखिए कैसे कर रही है ये देखिए ये देखिए সিং মারলি কেন এমনি বলা করবি কত সিং খুলে দেয় না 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 সিংটা সিং থাকো ঢিলা দি সিং খুলবে না ঢিলে দাও আমি সব ঢিলা আছে তোমরা घूमने दीजिए उसको घूमने दीजिए। ठीक है चलिए आ जाओ बिस्मिल्लाह आ जाओ बाबू। ঠিক আছে इधर जाओ ये চল না देखिए তুমি এখানে আসো ফেলো এখান থেকে উপর থেকে ফেলো ফেলো হ্যাঁ ঠিক আছে ফেলো এর রশিটা দে এই লাঠিটা দে আমার লাঠিটা দে चलिए आ रही है ये आ रही है बहुत गुस्से में। देखिए इसका अरे बाप ये रस्सी देखिए अरे बाप रे कितना रस्सी है तहलका। अरे रे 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 बाप रे इतना रस्सी। ये देखिए नवाब अग्रेशन। अरे बाप गुस्सा देखिए इसका गुस्सा देखिए बहुत गुस्से में है ये। खैर अल्लाह करम से सेफ एकदम उतर गई है ये। किसी तरह का भी इंजरी नहीं हुआ अभी उतरने में से अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये देखिए ये तीनों गाय अभी अनलोडिंग हुआ था। अनलोडिंग का मैंने वीडियो जो दिखाई है 3 गाय का। ये वाला है अभी भी गुस्से ही में है ये। एक ये वाला एक ये बाछी और एक ये वाली गाय। ये तीनों गाय अपनी जगह में बना गई। तो चलिए दोस्तों उम्मीद करते हैं आज का मेरा ये वाला व्लॉग आप लोगों को बहुत ही पसंद आया होगा। अगर मेरे चैनल में नए हैं तो ऐसे ही इंटरटेनिंग वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन प्रेस ज़रूर कर दें रेगुलर नोटिफिकेशन के लिए। और मेरा व्लॉग पसंद आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं बहुत जल्द अगले व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।